बाहर से दिखते हैं भले ही बेशक ये नॉर्मल क्लासिक फिएट आपको, लेकिन यहाँ पे कॉकपिट पे मामला जो है एकदम बदला हुआ है। हम मौजूद हैं स्नैपड्रैगन ऑटो डे में और ये जो है स्नैपड्रैगन कॉकपिट इस क्लासिक कार में देखने को मिलती है। आप फीचर्स देखेंगे तो आपको हैरानी होगी किस तरह की कार में कुछ इस तरह के फीचर्स अवेलेबल हो सकते हैं। ये कॉकपिट लगाई जा सकती है। यहाँ पर देखेंगे आपको TPMS मिल जाता है, पूरा फुली डिजिटल डिस्प्ले दिया गया है, बड़ा सा स्क्रीन है, नेविगेशन मिल जाता है, एंड्रॉयड बेस्ड सिस्टम है। एंड यहाँ पे आप देखेंगे और भी काफ़ी सारे फीचर्स दिए गए हैं। टायर प्रेशर है, ट्रैक्शन मोड्स हैं एंड नेविगेशन कुछ इस तरह से है। क्लाइमेट कंट्रोल आप यहाँ से कर सकते हैं, 2 जोन क्लाइमेट कंट्रोल जैसे फीचर्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो ये कुछ डिस्प्ले में ये क्लासिक कार विद द स्नैपड्रैगन कॉकपिट यहाँ पर स्नैपड्रैगन ऑटो डे में देखने को मिली है।